चलिए जानते हैं आज का एक्यूप्रेशर पॉइंट। आज यह जो अपना हथेली है, आप यहाँ इस पॉइंट को, ये जो उभरा हुआ भाग है, इसमें आप यहाँ से इस तरह से ऐसे यदि प्रेस करते हैं तो यह लंग्स का पॉइंट है। यहाँ पर मैं आप इसे प्रेस करें, इससे आपका कोल्ड और कॉफ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके साथ आप एक और पॉइंट को प्रेस करें, यहाँ पर मैं इस पॉइंट को प्रेस करें, इससे भी आपका कोल्ड और कॉफ की जो प्रॉब्लम है वह ठीक हो जाएगा।